किसी को किसी भी तरीके की एलर्जी हो, जैसे नाक से पानी चलना, गले में खरांश और साँस लेने में दिक्कत या गेहूँ से एलर्जी, तो एक आपको एक स्पेसिफिक पॉइंट बताता हूँ। उसको आप दिन में 5 बार सुबह-शाम प्रेस कीजिए और अपने एलर्जी को ठीक कीजिए। ये पॉइंट है ये देखो नाक के पास क्रीज़ बनती है, इस पॉइंट को आप ऐसे दबाओगे दिन में 5-5 बार सुबह-शाम, तो आपके एलर्जी से एकदम छुटकारा मिल जाएगा। थैंक यू।